जय हिंद साथियों, सभी को नमस्कार। साथियों, जो 2022 में 432 वैकेंसी CSF हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के लिए निकली थी, साथियों उनका रिटर्न एग्जाम हो चुका है। अभी 2024 में जनवरी के मंथ में जो टाइपिंग टेस्ट चल रहे हैं साथियों, उस टाइपिंग टेस्ट के दौरान आपको किन किन सावधानियों का ध्यान में रखना है और आपने अपना टाइपिंग टेस्ट है जो वो किस तरह से क्वालिफाई करने के लिए आपको प्रयास करना है, इसके लिए साथियों मैं पूरी जानकारी दूंगा। आप वीडियो को आखिर तक जरूर देखना। साथियों, वैसे तो टाइपिंग टेस्ट के लिए आपको आपकी 35 की स्पीड मांगी गई है, लेकिन वहाँ पर होता क्या साथियों, टाइपिंग करने के लिए आपको टाइम दिया जाता है वो आपको पूरा दिया जाएगा। लेकिन साथियों, इसमें ध्यान रखने वाली बात यह है कि जब आप टेस्ट देते हैं उस दौरान आपका जो पेशेंस है, सबसे बड़ी बात पेशेंस रखने की। अगर आप पेशेंस नहीं रखोगे तो आपकी जो रेगुलर जो स्पीड आती है वो नहीं आएगी। आप मतलब पजल होकर के आप ज़्यादा स्पीड मारने के चक्कर में आप गलतियां ज़्यादा कर दोगे और आप फेल हो सकते हो। तो साथियों, आप अपना पूरा पेशेंस बनाए रखना और जितना हो सके शुरू की 5 से 6 लाइन तक आपको पेशेंस के साथ स्लो करना है। जो आप घर पर जितनी स्पीड से करते हैं उससे थोड़ा कम स्पीड में 5 से 6 जब आप लाइन कवर कर लेंगे, उसके बाद आप अपनी जो रेगुलर आपकी स्पीड आती है वो आप बरकरार करके स्पीड बढ़ा सकते हैं। तो साथियों, उसमें आपको किस तरह से आपका जो टेस्ट को चेक किया जाता है, जैसे कि 1750 उसमें स्ट्रोक होते हैं, जैसे A B C, ये A1 हो गया, ऐसे स्ट्रोक काउंटिंग होते हैं। अगर आपने एक स्ट्रोक गलत कर दिया तो आपके 4 स्ट्रोक सही माइनस कर दिए जाएंगे। साथियों, अगर आप ज़्यादा गलतियां करोगे तो फेल हो सकते हो। बैक स्पेस आपका यूज होता है, लेकिन आप इस तरह प्रैक्टिस करिए कि आपको बैक स्पेस की ज़रूरत ना पड़े और आप अच्छे से गलतियां कम करते हुए एक्यूरेसी के साथ टाइपिंग कर सकें। तो साथियों, आपने टेस्ट के दौरान पेशेंस रखना है। हो सकता है आपको शुरू में जब टेस्ट में बिठाया जाएगा तो आपको अपना कीबोर्ड पर विशेष ध्यान रखना है। कई बार हो सकता है आप कैप्स लॉक दबा दें और वो कैपिटल लिखते हुए आप ना देख पाएँ, क्योंकि इतना अगर आप बार बार स्क्रीन की तरफ देखेंगे, क्योंकि वहाँ पर पेज दिया जाता है, पेपर दिया जाता है, उसमें देखकर आपको स्क्रीन पे टाइप करना होता है। तो जैसे CRPF में सेम होता है, ऐसे ही टेस्ट जब लिया जाता है टाइपिंग टेस्ट, तो पेज दिया जाता है आपको टाइपिंग करने के लिए, उसमें देख करके आप स्क्रीन पे टाइप करते हैं। तो आपको इतना टाइम नहीं लगता कि आप बार बार स्क्रीन की तरफ देखोगे, एक पैरा करके ही आप पूरा देख सकते हो स्क्रीन की तरफ, क्योंकि टाइमिंग का ही मेन वहाँ पर फंडा रहता है कि अगर आप टाइमिंग के दौरान अच्छे से स्पीड करोगे तभी आप क्वालिफाई हो सकते हो। तो आपको जब आप टाइपिंग करोगे तो सबसे पहले अपना जो कीबोर्ड है उस पर विशेष ध्यान दीजिए, कैप्स लॉक ना दबे। जहाँ पर मतलब आपको जो करने का आपका तरीका है उसी तरह कीजिए। आप सबसे पहले कीबोर्ड को देख लीजिएगा, हार्ड ना हो या कोई की काम नहीं कर रही हो, तो इन सब चीज़ों का आप पहले से ही पूरा ध्यान दीजिए। अगर कोई ऐसा आपके इशू आता है तो आप अपने जो वहाँ पर भर्ती के मेंबर होंगे उनको अवगत कराइए इस चीज़ से, और आप अपने टाइपिंग के लिए अपने पूरी मेहनत के साथ, जज्बे के साथ टाइपिंग कीजिए। साथियों, तो वीडियो को मैं ज़्यादा लंबा ना करते हुए यहीं पे विराम लेता हूँ साथियों। तो अपने पेशेंस के साथ अपना टाइपिंग टेस्ट कीजिए साथियों। जय हिंद। अगली वीडियो में मेडिकल के ऊपर बनाऊँगा, तो वीडियो को मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि अपना जो अगला नेक्स्ट स्टेप आएगा साथियों आपको पता चल सके। तो मैं वीडियो को यहीं पर विराम देता हूँ साथियों। जय हिंद, नमस्कार।